हेलो दोस्तों, इंडियन पकड़ में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए नया रेसिपी लेके आया हूं और इस तरह हमारे चैनल को आप देखते रहिए क्योंकि हमारा हौसला बढ़ेगा और मैं आपको इसी तरह का नया आइटम दिखाते रहूँगा। फिर मैं आपके लिए नया रेसिपी लेके आया हूँ। ये देखिए, सबसे पहले हम इसका नाम होता है चाइनीज़ चिकन। कैसे इसको हम बनाते हैं उसके लिए हम देखिए 4 लेग पीस लिए हैं। इसको अच्छा पानी से साफ भी कर लिए हैं और इसको इस तरीके का कट लगाए हम। और इसके बाद हम क्या मसाला डालेंगे, ये देखिए। सबसे पहले हम इसमें अंडा डालेंगे क्योंकि कोटिंग पकड़ने के लिए। उसके बाद में हम इसमें अदरक लहसुन डालेंगे थोड़ा, और उसके बाद में नमक अपने हिसाब से, और इसमें हल्का रेड चिली सॉस डालेंगे। उसमें टेस्टिंग पाउडर डालेंगे हम हाफ टी स्पून का हम हिसाब से डालेंगे, एक क्वांटिटी है। व्हाइट पेपर हाफ टी स्पून, और इसको अच्छा हम मिला लेंगे। ये देखिए, अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। आप इस तरह हम चैनल को देखते रहिए। ये देखिए, और अच्छे से मिक्स हो चुका है इस तरीके से। और इसमें हम ये लेमन यूज करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये भी मिक्स हो चुका है। इसमें हम मैदा डालेंगे 15 ग्राम और कॉर्नफ्लोर भी 15। इसको लाइट कोटिंग हम करेंगे। इसको अच्छा मिलाएंगे क्योंकि ये ड्राई हो चुका है। हल्का इसमें हम पानी डालेंगे। ये भी अच्छा मिक्स हो चुका है। इसके बाद इसको हम अच्छा मिक्स करके हम इसको ये देखिए पूरा अच्छे से मिक्स कर चुका हूँ। ये अभी रेडी हो चुका है। उसके बाद इसको हम ऑयल में रोस्ट करेंगे। सबसे पहले तेल गरम से डाल देंगे इस तरीके से एक एक करके। स्लो फायर में रखेंगे। इसको हम अच्छा रोस्ट कर लेंगे। इस तरीके से स्लो फायर थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। इस तरीके से पकने को छोड़ देंगे। इस तरह से आस्ते आस्ते चला लेंगे हम। देखिए अच्छा भी पक रहा है।
देखिए अच्छी तरह से पक रहा है। इसको अच्छा रोस्ट होना छोड़ देंगे। गैस थोड़ा स्लो में रखेंगे हम, क्योंकि लेग पीस है, अच्छा पक जाना चाहिए। देखिए अच्छा हो रहा है, अच्छी तरह से पूरा पक जाना चाहिए। हो गया। ये देखिए इस ऑयल में हम डाला था, अच्छा रोस्ट हो चुका। अब ये पूरा अच्छी तरह से पक चुका है। और हम इसको और 10 सेकंड तक को हम ये करेंगे। 10 सेकंड के बाद इसको हम निकाल लेंगे। और एक थोड़ा रोस्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि लेग पीस है, अंदर कच्चा भी रह सकता है। इसके लिए अच्छे से हम इसको रोस्ट कर देंगे, क्योंकि कुछ इसमें नहीं रहना चाहिए कच्चा, अच्छी तरह से पूरी पक जाना चाहिए। और इसी तरह हमारे वीडियो को फर्स्ट से लास्ट तक आप देखते रहिए। मैं नया आपके लिए रेसिपी लेकर आता रहूँगा। ये देखिए आप सब अगर देखेंगे तो मैं ज़रूर आपको अच्छा आइटम दिखाऊंगा। ये अभी देखिए पूरा रेडी हो चुका है, पक चुका है। इसको निकाल लेंगे। इसके बाद जो इसका है सॉस, वो मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से सॉस बनेगा। ये देखिए अभी हो चुका, अभी ये रेडी है। ये भी रेडी हो चुका, ये अच्छी तरह से पूरा पक भी चुका, रोस्ट हो चुका। देखिए इसके बाद हम इसको सॉस इसका बनाएंगे हम। चलो इसको हम यहाँ रख देते हैं, इसको हम उतार लेते हैं। और इसको हम यहाँ भी रख देंगे। और इसके बाद हम ये भी रेडी हो चुका है। इसके बाद में हम इसको सॉस कैसे बनाएंगे वो मैं आपको दिखाऊंगा। हाँ ये देखिए देखिए अभी अच्छे से कढ़ाई गर्म हो चुका, उसमें हम ऑयल डालेंगे। और ये देखिए हम एक क्वांटिटी बना रहे हैं, उसके हिसाब से ऑयल डालेंगे हम। सबसे पहले इसको अच्छा हम गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। इसको अच्छा गर्म हो जाएगा। गर्म होने के बाद सबसे पहले हम इसमें गार्लिक और जिंजर डालेंगे हम। देखिए कीमा करके रखा था मैं, इसको सबसे पहले हम इसमें यूज करेंगे। और इसमें हम ड्राई चिल्ली डालेंगे।
देखिए इस तरीके से इसको हम अच्छे से फ्राई करने में छोड़ देंगे। गार्लिक जिंजर अच्छा पक जाना चाहिए। देखिए अच्छा ये लाल होकर आ चुका है। इसके बाद हम इसमें स्लाइस ऑनियन डालेंगे। इसमें स्लाइस कट करके रखा था वो हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से हम फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। इसको अच्छे से हम पका लेंगे। और इसमें हम ग्रीन चिली थोड़ा डालेंगे। इसको हम अच्छे से पकाएंगे क्योंकि प्याज जो है थोड़ा पक जाना चाहिए। अच्छा ये देखिए अच्छे से इसको पका लेंगे हम। इसको हम अच्छे से पका लेंगे। और इसमें हम थोड़ा सा पानी यूज करेंगे। सबसे पहले हम थोड़ा गैस स्लो कर लेंगे। सबसे पहले हम इसमें रेड चिल्ली सॉस डालेंगे हम 1 टीस्पून। उसके बाद इसको हम अच्छे से पका लेंगे। देखिए इसके बाद हम नमक अपने हिसाब से डालेंगे टेस्ट के। 1 प्लेट का जो बना रहे हैं हम। और उसके बाद टेस्टिंग सॉल्ट 1/2 टीस्पून और वाइट पेपर 1/2 टीस्पून और ब्लैक पेपर पाउडर 1/2 टीस्पून। इसको हम अच्छा फ्राई कर लेंगे। देखिए ये पक रहा है अच्छा। चिल्ली सॉस जो है 1 टेबल स्पून डालेंगे हम। टमाटो सॉस 1 टेबल स्पून और 5 ग्राम डालेंगे कैप्सिकम सॉस। और इसको अच्छे से हम फ्राई करेंगे क्योंकि थोड़ा पानी कम हो चुका है और थोड़ा पानी इसमें देंगे हम इसकी सॉस बनाने के लिए। इसको अच्छे से हम ये कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें सोया सॉस फ्लेवर के लिए डालेंगे हम। इसके बाद हम इसमें देखिए सॉस पूरा तैयार हो चुका है। अभी हम इसमें जो लेग पीस फ्राई करके रखे थे उसको हम डालेंगे इसमें। इस तरीके से डाल के इसको हम अच्छा हम कर लेंगे इसको। ये देखिए
इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इसको हम अच्छे से अच्छा चला लेंगे। ये देखिए अभी ये हो चुका। क्योंकि मेरे पास अभी स्प्रिंग ऑनियन नहीं है, मैं इस पर धनिया पत्ता डाल दे रहा हूँ। ये देखिए अभी ये रेडी हो चुका है। और इसको हम इस तरीके से जो है और इस तरीके से हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। तो भाग गिरा। देख सकते हैं आप हमारे बावर्ची। ये देखिए अभी ये रेडी हो चुका है। ये देखिए अभी जो हमारा चाइनीज़ चिकन पक के तैयार हो चुका और खाने के लिए जल्दी जल्दी आप रेडी हो जाइए। बेस्ट आइटम खाने के लिए। ये देखिए अभी जो हमारा आइटम पूरा रेडी हो चुका है और आप सब खाने के लिए तैयार हो जाइए। हमारा चाइनीज़ चिकन बन के रेडी हो चुका है। और इस तरह हमारे चैनल को देखते रहिए, फर्स्ट से लास्ट तक हमारा वीडियो देखना ना भूलें। क्योंकि आपको अगर अच्छा लगे तो कमेंट करिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट दीजिए, शेयर कीजिए और लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इस तरह हमारे चैनल को आप देखते रहिए।